Hello everyone, a very warm welcome to all of you. I hope ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਘੈਂਟ ਹੋ ਗਏ and in today's video we're going to talk about the spoken English, right? ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ important ਹੈ। spoken English ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ बुक खत्म कर ली है KLS वाली कम्युनिकेशन स्किल। नाउ एक मतलब एक तरह का आप बैच बना रहे हैं, एक तरह का आप कोर्स बना रहे हैं जिहदे विच आप स्पोकन इंग्लिश की हर एक चीज़ को पढ़ांगे। स्पोकन इंग्लिश हम तुसीं पुछोगे वाई इट इज़ इंपॉर्टेंट। देखो अगर तुसीं बहुत ज़्यादा डरदे हो किसी नाल गल करन लगे, कन्वर्सेशन करन लगे, इंग्लिश तुहानूं समझ तो आ जाती है बट बोलनी नहीं आती, ठीक है, दिमाग च नहीं आती, कुछ समझ नहीं आता किद्दां बोलनी है, वर्ड किहड़ा यूज़ करना है, सेंटेंस नहीं बनता। इस सब वास्ते स्पोकन इंग्लिश जिहड़ी है मतलब ये जो कोर्स होएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट। ये विच तुसीं सारियां चीज़ां सीखोगे। बाय द एंड ऑफ दिस कोर्स जां वीडियोज़ के एंड ते एक पूरी प्लेलिस्ट बनेगी। मे बी कितनियां वीडियोज़ बननगियां आई डोंट नो, बिकॉज मैं ये बहुत स्लो चलूँगी, मतलब बहुत स्लो इन द सेंस कि हर एक चीज़ नूं आपां इहदे विच क्लैरीफाई करना है, ठीक है, हर एक चीज़ नूं लैके चलना है, हर एक पॉइंट नूं लैके चलना है। सो इट माइट बी लॉन्ग वीडियो भी लॉन्ग हो जाएगी, ड्यूरेशन भी लॉन्ग हो सकती है एंड उहदी प्लेलिस्ट जिहड़ियां वीडियोज़ होणगियां वो भी ज़्यादा हो सकदियां। बट द वन गारंटी विच कैन आई गिव टू यू इज़ कि इस तो एंड जो ये कोर्स का एंड होएगा, अगर तुसी मेरे हिसाब नाल चलोगे, जिद्दां मैं कहूँगी उदा प्रैक्टिस करोगे, ये सारियां वीडियोज़ नूं ध्यान नाल देखोगे, दैन तुसी बिल्कुल बहुत वधिया इंग्लिश जिहड़ी आ बोलन लग पोगे, बहुत वधिया। एंड तुहाडी जिहड़ी कन्वर्सेशन होएगी वो एक बहुत इफेक्टिव कन्वर्सेशन होएगी, चाहे वो फिर तुहाडी किसी मीटिंग्स च तुसी गल करनी है, राइट, प्रेजेंटेशन देनी है, इंटरव्यू च गल करनी है। सो ये सारियां चीज़ां बहुत ईजी हो जाएंगियां। हुण जो स्टार्टिंग जो ये चीज़ां आउणगियां जां कुछ भी चीज़ां है वो पहलां भी मैं पढ़ाइयां ने, बट हुण जो है वो इहदे विच की इंपॉर्टेंट आ वो होएगा, ठीक है। एक कॉम्पीटिटिव एग्जाम्स नाल थोड़ा जिहा कोई भी रिलेट नहीं करती। कॉम्पीटिटिव एग्जाम सिर्फ इहदा 10% हुंदा है, मतलब स्पोकन इंग्लिश का। बाकी जो कॉम्पीटिटिव एग्जाम की इंग्लिश हुंदी है वो हुंदी है कंपलसरी इंग्लिश, वो वक्री हुंदी है। इहदे विच आपां वर्ब्स की गल करांगे, प्रोवर्ब्स की गल करांगे, प्रीपोजिशन की गल करांगे, सब चीज़ की गल करांगे। बट ये थोड़ी जी डिफरेंट हुंदी है बिकॉज ये हुंदी है रेगूलर इंग्लिश, ये हुंदी है जो इंग्लिश असीं एनवायरनमेंट नूं देख के बोलते हैं। एंड जो कंपलसरी इंग्लिश हुंदी आ वो हुंदी आ साडे सोशल वेलफेयर नूं लैके, साडी कंट्री दे आले दुआले की हो रहा है, साडे कंट्री दे अराउंड की हो रहा है, पोलिटिकली की हो रहा है, सोशली की हो रहा है, ठीक है। बट जो इन्वायरमेंटली हो रहा है वो हुंदी है स्पोकन इंग्लिश, ठीक है। सो ये बारे आपां गल करनी है। द फर्स्ट चीज़ अपनी जिहड़ी इंपॉर्टेंट आ जो अपने को गल आती है इंग्लिश वर्ड की, सो फर्स्ट वन इज़ अल्फाबेट, राइट। अल्फाबेट, we know there are 26 alphabet of English, right? and ये चीज़ मैं पहला भी दसी हुई है, 26 letters ने साडे को alphabet दे विच A B C D, right? but ये अगे साडे को 44 sounds ने, sorry what I meant 44, मतलब 26 ने उहदे चों जिहड़े 5 vowels ने, ठीक है, and 21 consonants ने, right? बट इन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ मिला के वॉवल्स वक्रे, वॉवल्स दियां साउंड्स वक्रियां एंड कॉन्सोनेंट्स दियां साउंड वक्रियां, टोटल 44 साउंड ने। मतलब लैटर साडे को 26 आ पर जिहड़ियां उहदियां साउंड्स आ वो 44 आ। दैट मीनस कि अल्फाबेट लैटर्स दा साउंड नाल कोई भी रिलेशन नहीं हैगा। देयर इज़ नो 1-to-1 इक्विवेलेंस बिटवीन अल्फाबेट एंड साउंड। दिस शुड बी वेरी क्लीयर इन योर माइंड, राइट। हुण ये सारियां चीज़ां आपां पढ़ांगे किद्दां करना है, ठीक है। हुण जो 4 इंपॉर्टेंट जिहड़े हैगे आ इहदे विच पिलर्स ने ये इंग्लिश वास्ते वो हैगे ने जो असी पढ़े होए आ, बट हुण मैं तुहानूं इनू कल्टीवेट किद्दां करना है इंग्लिश दे विच वो तुहानूं दसना सिखाऊंगी। आपां 4 पिलर्स जिहड़े पढ़े होए आ, दैट इज़ रीडिंग, राइटिंग, right, reading, writing, listening, speaking। ਇਹ 4 जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट पिलर्स ने इंग्लिश दे विच। रीडिंग क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो असीं किसी वर्ड नूं रीड करते हैं ना,
ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰੀਡ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਰਡ ਨੂੰ ਅਗਰ ਰੀਡ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਹਾਂ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਤੇ ਵਰਡ ਕੁਛ ਤਾਂ ਗਲਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਰੀਡਿੰਗ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਐਸੈਂਟ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਕਿਉਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਬਿਕਾਜ਼ ਰਾਈਟਿੰਗ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਲਿਖਣ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੋ ਸਪੀਕਿੰਗ ਹੈ, ਸਪੋਕਨ ਹੈ, ਉਹ ਇਫੈਕਟਿਵ ਹੋਏਗੀ। ਸੋ ਲਿਸਨਿੰਗ ਐਂਡ ਸਪੀਕਿੰਗ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਵਾਈ ਲਿਸਨਿੰਗ, ਬਿਕਾਜ਼ ਜੋ ਅਸੀਂ ਸੁਣਾਂਗੇ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਨਪੁਟ ਲਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਇਨਪੁਟ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਨਪੁਟ ਲਵਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕਲਟੀਵੇਟ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਊਟਪੁੱਟ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਜੋ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਏਗੀ, ਸਪੀਕਿੰਗ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ। मतलब लिसनिंग एंड स्पीकिंग ये दोवें बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड इंग्लिश ये चारां नाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ये चार जिहड़े है ना वो एक दूजे नाल रिसेंबल करते हैं, ठीक है। रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, एंड जो KLS की बुक वो प्लेलिस्ट भी मैं सारी सॉर्टेड कर दूँगी, एंड ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ बारे गल की हुई है। फर्स्ट आप रीडिंग राइटिंग बारे गल की है, सैकेंड जो सेंस सी वो आप लिसनिंग स्पीकिंग बारे गल करिए, बट वो हो गया अपना कॉलेज वाला, ठीक है। वो मैं तुहानूं दस्सिया सी कॉलेज किद्दां चलना है, बट नाउ ये जो आएगा एक तरह का प्रोफैशनल कोर्स हो गया, जिहदे विच आपां हर एक चीज़ नूं ओहदी बारीकी नूं समझांगे, दैट वाई रीडिंग इज़ इंपॉर्टेंट, वाई राइटिंग इज़ इंपॉर्टेंट, वाई दे नाल नाल किद्दां, ठीक है, how writing is important, how reading is important, how listening is important, and how to speak, how to vocab, right, how to talk to others, how to interact with others, ये सारियां चीज़ां इहदे विच, ठीक है। सो तुसीं सिर्फ एक काम करना है, you have to just to subscribe my channel and to hit that bell icon, just बस इन्ना काम है। एंड अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दियो, अगर नहीं अच्छी लगी, नहीं वीडियो लगी समझ तुहानूं लगदा है मेरी पढ़ाउण च कोई कमी है तो वीडियो डिसलाइक कर दियो, एंड मैनूं दस ज़रूर दियो कि डिसलाइक करन दी वजह की सी, राइट, कमेंट्स दे विच। एंड अगर कोई कमी पेशी मेरे च होएगी दैन आई डेफिनेटली ट्राई कि मैं उन्होंने इंप्रूव कर सका, बिकॉज बीइंग अ ह्यूमन मैं भी बहुत छोटी उम्र दी हाँ, ठीक है, मैं भी समझ रही हाँ, मैं हजे चीज़ां पढ़ रही हाँ, एंड जो मैनूं अच्छी तरह समझ आ रहा है, देखो जो ही मैं चीज़ां करवा रही हाँ ना, ये मैं अपने वालों नहीं करवा रही, मैं बहुत ही एक प्रोफैशनल कोर्स, ठीक है, उहदे च मैं पार्ट लिया हुआ है जो कि पेड है, बट मैं तुहानूं फ्री च दे रही हाँ, ठीक है। जो मैं पढ़िया है, जो मैं पढ़ रही हाँ, जो मैं मेरा कोर्स उहदे नाल रिलेटेड आ, ठीक है, जो मैं पढ़ रही हाँ, बट मैं उस चीज़ नूं अपनी लैंग्वेज कि मैं उन्होंने किद्दां ईजी कर सकती हाँ तुहाडे लई, ठीक है, उस हिसाब नाल मैं दे रही हाँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, राइट। सो सिर्फ एक काम है, यू जस्ट हैव टू सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक, शेयर ज़रूर कर दो। अगर थानू ये चीज़ तो समझ लगती है दैन ज़रूर इस वीडियो नू शेयर करियो अगे, ठीक है, अपने फ्रेंड्स नाल, ठीक है। मैं बहुत इंप्रूवमेंट कर रही हाँ अपनी वॉइस दे विच, मैं स्पीकर लियांदा होया कि मेरी वॉइस अच्छी आवे, प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर दस्सियो। मैं वीडियो दे विच माइक यूज़ किया है वाले, तुसीं मैनूं ज़रूर दस्सियो कि वीडियो नहीं ऑडियो क्वालिटी च कोई फर्क है। मैं स्टैंड भी लेके आई, अगे मैं कॉपीज़ रख के ना उहदे उत्ते फोन रखती सी, बट अज मैं स्टैंड मंगवाया। सो ये सब चीज़ां मैं कर रही हाँ, ठीक है, मैं इन्वेस्टमेंट कर रही हाँ कि मेरी वीडियो अच्छी बने, तुहानूं अच्छी लगे। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़, अगर तुहानूं ये स्पीकर का चाहिए लिंक कि मैं कित्थों बाय किया, वैसे तो मैं ऑफलाइन ही बाय किया, बट मे बी दा लिंक होवे। सो चलो छड्डो उन्हां चीज़ां नूं, आपां आ रहे इत्थे स्पोकन इंग्लिश बारे, ठीक है। विल टॉक अबाउट रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, स्पीकिंग, इन्हां चारां बारे आपां गल करांगे। हुण देखो प्रनाउंसीएशन जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रनाउंसीएशन, राइट। असी जो प्रोनाउंस करते हैं ना कोई भी वर्ड, सानू पता लग जाता है कि एक्चुअली की हुंदा है कि जो असी इंग्लिश बोलते हैं ना, हुण जेड़े क्षेत्र तो आप बिलोंग करते हैं, फिर टॉक इन हिंदी, मतलब जेड़े रीजन तो आप बिलोंग करते हैं, अपना वो रीजन आ जाता है उस चीज़ वास। जिवें हुण पंजाबी दे विच, पंजाबी भी बहुत ज़्यादा तरह की है ना, पंजाबी दे विच मालवी रीजन की पंजाबी वक्री है, माझी रीजन की पंजाबी वक्री है, दुआबे की वक्री है, ये सारिया चीज़ां अगर तुसी पौध की वक्री है, अगर तुसी बीइंग पंजाबी इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकते हो कि ये सारिया चीज़ां वक्री हैं। बट देखो इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज आ,
ठीक है। बीइंग इंटरनेशनल लैंग्वेज जो इंटरनेशनली ਉਹਦੀ ਅਸੈਪਟਡ ਪ੍ਰੋਨੰਸੀਏਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਬੋਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਨੰਸੀਏਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਬਟ ਜੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੋਨੰਸੀਏਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਨੰਸੀਏਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਡੰਡ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੀ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਐਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਜੋ ਐਕਸੈਂਟ ਹੈ ਬੋਲਣ ਦਾ ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ while doing this course, right? So pronunciation ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਐਲਫਾਬੈਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 26 ਹੈ, ਬਟ ਸਾਊਂਡ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 44 ਨੇ। these are ਮਤਲਬ ਸਾਊਂਡ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 44 ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸ਼ ਸਾਊਂਡ ਦੀ, ਸ਼ ਸਾਊਂਡ ਦੀ, ਹੁਣ ਸ਼ ਸਾਊਂਡ ਦੇਖੋ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਿਓ ਤੁਸੀਂ, ठीक है। शुगर, शेफ, शाय, श इनू आप सुगर तो नहीं कहते, इनू आप सैफ तो नहीं कहते, इनू आप साय तो नहीं कहते। वी टेक दिस एस एस श, शुगर। सी एच नू इत्थे आप सी एच नू श लै रहे हैं एंड इत्थे आप एस एच नू, चलो एस एच तो मन्निया श हो गया। मतलब शुगर, शेफ, शाय ये चीज़ है कि जो इहदी साउंड है वो डिफरेंट है। मतलब ताही तो साढ़े को एल्फाबैट जड़े है वो 26 है, एल्फाबैट 26 है, बट साउंड्स देखो क्योंकि साउंड एदी भी श है, सी एच दी भी, एस दी भी श है, एस एच दी भी श है। सो ये गल समझ आई, ताइयों ये साउंड्स क्यों बन रहे ने, 44 साउंड्स बन रहे ने बिकॉज डिफरेंट वर्ड्स दी बहुत सारे वर्ड है, जिमें शाय, शैडो, शेप, शॉप, शेड, शर्ट, शू, शिप, राइट। सो ए इस चीज़ होंगी है जिमें इट्स फादर, इट्स नॉट फादर, इट्स फादर, राइट। इट्स नॉट सन इन लॉ और डॉटर इन लॉ, इट्स सन इन लॉ, डॉटर इन लॉ। मतलब एक चीज़ जो होर बहुत इंपॉर्टेंट है दैट इज़ कि हाँ हुण ज साउंड है, जिमें ज साउंड जेडे हिंदी वाले हैं ना, जो हिंदी बोलते हैं, हिंदी प्रोनाउंसिएशन उन्होंने ज साउंड बड़ी आती है, जिमें जू, जूम। This is not zoo, this is not zoom, it's zoo, zoom. It's poison, it's not poison, it's poison, right। जिवें आ वर्ड आप लिखते हैं इत्थे zoo, zoom, poison। सो आप थोड़ा सॉफ्टली चलना होंदा है। हुण जिवें बहुत सारे लोकी बच्चे ना निक्के होंदे असीं ये बोलते, इनू असीं इदां बोलते हैं, हजे भी कई जाने इनू असीं की कहंदे हैं वैडनसडे। इट्स नॉट वैडनसडे, इट्स वेंसडे, इट्स वेंसडे। मतलब इत्थे डी की है साइलेंट, इट्स वेंसडे। जैब्रा, इट्स नॉट जैब्रा, इट्स क्विज। हुण देखो क्विज, कज़न। मतलब जो इंग्लिश है ना दैट इज़ वेरी सॉफ्ट लैंग्वेज, ठीक है, एंड सानू इनू सॉफ्टली ही बोलना पएगा। इट्स वेरी सॉफ्ट लैंग्वेज। सो ये सानू पोलाइट जो स्पीच है वो यूज़ करनी पएगी। एक होर चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वी यूज़ अ वर्ड जिवें मैं इंटोनेशन पढ़ाया सी, मे बी उहदा लैक्चर होवे दे विच इंटोनेशन। द वर्ड इज़ इंटोनेशन। व्हाट दैट इंटोनेशन मीन्स, इंटोनेशन मीन्स पिच। हुण अगर तुसीं इत्थे देखो, इंटोनेशन मीन्स आई एम सो कन्फ्यूज्ड, आई एम वेरी एंग्री। मतलब किते देखो आई एम सो कन्फ्यूज, मतलब सो नू मैं इन्ना ज़्यादा दसिया ना, आई एम वेरी एंग्री, राइट, आई एम वेरी कन्फ्यूज। मतलब मैं जो एक चीज़ नू एम्फसाइज करना है ना कि मैं जिस ते जोर देना है, देखो मैं कह रही आई एम सो कन्फ्यूज्ड, मतलब मैं सो नू बहुत ज़्यादा जो है उन्होंने इंटोनेट किया, मतलब बहुत ज़्यादा उत्ते जोर लाया बिकॉज मैं उस उत्थे की हुई मेरी पिच की हुई हायर। सो इंटोनेशन की होंगी है बेसिकली पिच। मतलब इत्थे मैं क्या आई एम सो कन्फ्यूज, मतलब तुहानू मेरी शक्ल तो अगर तुसीं देख पाओगे तो नहीं देख पाओगे वैसे, मतलब आई एम, मतलब अगर तुसीं उस चीज़ को समझ पाओगे दैट आई एम सो कन्फ्यूज। मतलब जो मैं सो कन्फ्यूज किया ना, सो मेरा जो मुँह का हाव भाव है वो भी उसी तरह हो गया, आई एम सो कन्फ्यूज। मतलब तुहाडी जो पिच है किते ऊपर जाती किते थल्ले जाती है, उहदे नाल ही इंग्लिश दे विच बहुत फर्क पैंदा है एंड इट लुक सो यू नो नाइस। जो तुसीं किसी दी इंग्लिश इदां बोलदे ना, आई एम सो कन्फ्यूज्ड, आई एम सो कन्फ्यूज्ड अबाउट दिस। मतलब वर्ड दा गल करन दा, सेंटेंस दा गल करन दा, हर एक चीज़ दा मतलब किस पॉइंट ते किद्दां दी गल करनी आ,
किस पॉइंट ते किस पिच की गल करनी आ, है ना, किस सिचुएशन दे विच किस पिच नाल गल करनी आ, वो सारा कुछ आप इहदे विच सिखांगे। ठीक है, सो इहदे विच आपां श साउंड बारे गल कर ली, ज साउंड बारे गल कर ली। इट्स नॉट ज, इट्स ज, जू, जूम, पॉइजन, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, सो आई होप कि तुसी सारा चीज़ अंडरस्टैंड कर रहे हो। ठीक है, अगर तुहानू समझ आ रही है दैन यू नो थम्स अप जरूर दे दियो कमेंट्स दे विच। ठीक है, सो नैक्सट लैक्चर दे विच आपां गल करांगे कि स्ट्रक्चर किद्दां बनदा है, स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस इन इंग्लिश। ठीक है, आप एक्टिव वॉइस की गल करांगे, आप वर्ब की गल करांगे। सो आई होप यू विल अंडरस्टैंड दिस। ठीक है, अगर मैं थोड़ा तेजी बोल रही हाँ तो तुसीं मैनूं दस सकदे हो, कोई कमी पेशी है तुसीं मैनूं दस सकदे हो। बाय बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो एंड टिल देन subscribe to my channel, hit that bell icon and see you in the next video. Bye bye, till then